नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोज़ाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। गर्म पानी पीने से आप मेटाबॉलिज्म रेट बढ़ाते हैं, मगर इससे भी ज़्यादा यह सूखी खांसी को ख़त्म करने में असरदार होता है। दिन में अगर आप 3 बार गर्म पानी पी लेते हैं तो आपको खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। आप सेंधा नमक गर्म पानी में डालकर गरारे करें, इससे आपको राहत मिलेगी। पीपल की गांठ को भी सूखी खांसी से लाभकारी माना गया है। इसके लिए आप एक पीपल की गांठ को पीस लें और उसे 1 चम्मच शहद में मिलाकर खा लें। रोज़ाना ऐसा ही करें, इससे कुछ ही दिनों में सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अधिक चम्मच प्याज के रस, 1 छोटा चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार लें। अदरक में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। यह आपको खांसी से लड़ने में मदद कर सकते हैं और प्रतिरक्षा को भी बढ़ा सकते हैं। आप तुरंत राहत के लिए 1 कप गर्म अदरक की चाय तैयार करें। अदरक को अलग अलग खाद्य पदार्थों में शामिल करने से कुछ राहत मिल सकती है।